आखिर क्यों इस बंदे ने कुत्तों को घुमाने के लिए अपनी जॉब छोड़ दी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। दरअसल ये आदमी न्यूयॉर्क सिटी में रहता था और ये पहले पढ़ाने का काम करता था, जिससे इन्हें $40,000 यानी कि लगभग 33 लाख रुपए मिलते थे। लेकिन इस बंदे ने ये जॉब छोड़ दिया और कुत्तों को घुमाने का जॉब शुरू किया और इससे वो $1,20,000 यानी कि लगभग 1 करोड़ रुपए पर मंथ कमाते हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि कोई भी काम छोटा नहीं होता।